हे दोस्तों नमस्कार, मैं हूं प्रशांत और स्वागत है आपका हमारे टेक्निकल चैनल में। दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग कराने वाले हैं वीवो को Y83 Pro, जो कि बहुत ही बेहतरीन और अच्छा फ़ोन माना जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे इस बॉक्स की, और बॉक्स यहाँ पे बहुत ही हेवी है और लग रहा है यार फ़ोन तो सच में है। तो बात करेंगे दोस्तों साइड व्यू की यहाँ पे वीवो का, और बात करेंगे पीछे की। और यहाँ पे स्पेसिफिकेशन यहाँ पे देख सकते हो, मेड इन इंडिया वीवो, और यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग की टोटली डिटेल और EMI नंबर आपको दिया जाता है। और दोस्तों बात करते हैं, ये सील मैंने पहले ही यहाँ से निकाल दिया और फ़ोन को यूज़ करके पहले ही देख लिया था, लेकिन आपके सामने और एक बार अनबॉक्सिंग की सोचा वीडियो बना लूँ। तो चलिए दोस्तों मैं आपको इस फ़ोन को फिर से अनबॉक्स कर लेता हूँ और आपको दिखा देता हूँ उसका टोटली पूरा स्पेसिफिकेशन। दोस्तों फटाफट से मैंने बॉक्स कर लिया है यहाँ पे ओपन, और देख सकते हो यहाँ पे वीवो का यहाँ पे एक लोगो टाइप दिख रहा है। और तो इसको निकाल लेते हो, देखते इसमें क्या है। तो इसको हम निकाल लेते हैं इस साइड से। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो वीवो Y83 का बैक कवर, जो कि बहुत ही स्मूथ और एकदम सॉफ्ट है यहाँ पे। और यहाँ पे फिर हमको और मिल जाता है यहाँ पे रिसिप्ट, जो कि मैंने खुद ही रखा था यहाँ पे। और यहाँ पे देख सकते हो इसका कीमत 16,000, मतलब तुरंत में कैश ही दिया था मैंने 16,000। तो इसको साइड में रख देते। और बात करते दोस्तों उसके साथ में हमको मिल जाता है एक सिम इजेक्टर। इससे हम अपने सिम को इजेक्ट कर मतलब बाहर निकाल सकते हैं। और इस पिन को मैं दिखा देता हूँ आपको। दोस्तों इस तरीके से यहाँ पे पिन है, और इसको साइड में रख लूँगा। और यहाँ पे मिल जाता है आपको दोस्तों एक स्पेसिफिकेशन का बुक, मतलब एक मैनुअल, जिसे हम पढ़ के मोबाइल को हैंडल कर सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से। तो इसको निकाल लेते हैं हम। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मोबाइल को किस तरीके से यूज़ करना है, क्या कहाँ पे है, हर चीज़ यहाँ पे लिखी गई है। इसको साइड में रख लेते हैं। दोस्तों ये है वारंटी कार्ड, और यहाँ पे 1 ईयर की वारंटी मेरे को मिलती है। और यहाँ पे टोटली पूरी मोबाइल की इन्फॉर्मेशन और हर चीज़ का यूज़ और स्पेसिफिकेशन यहाँ पे दिया जाता है। तो आप चाहो तो इसको पढ़ लेना। दोस्तों बात करते हैं फाइनली मेरे मोबाइल की, और मोबाइल को यहाँ पे हम बाहर निकाल लेंगे इस बॉक्स के। और यहाँ पे देख सकते हो उस बॉक्स के सबसे अंदर बॉटम साइड में यहाँ पे हमको चार्जर मिल जाता है। और चार्जर की हम बात करें दोस्तों, तो यहाँ पे देख सकते इसका आउटपुट 5 वोल्ट से लेके 2 एम्पियर्स तक, तो यहाँ पे देख सकते हो। और दोस्तों यहाँ पे इसका 0.35 एम्पियर, मतलब काफ़ी अच्छा करंट का फ्लो है, और आपके चार्ज को बहुत ही फास्टली ये चार्ज करेगा। दोस्तों उसके साथ में हमको मिल जाता है एक डेटा केबल, जिससे हम चार्जर का कनेक्टर भी इसको बोल सकते हैं, और चार्जर में कनेक्ट करके इसको चार्ज पे लगा सकते हैं या फिर कंप्यूटर में लगा सकते हैं। तो फाइनली बात करेंगे दोस्तों मेरे इस मोबाइल की, और मोबाइल को हम यहाँ से अभी निकाल के मैं आपको टोटली पूरा का पूरा दिखा दूँगा। और इसको हम निकाल लेते हैं अभी बाहर। दोस्तों बाहर में देख सकते हो यहाँ पे कितना स्लिम, और ऐसा लग रहा है मेरे हाथ में कि एकदम स्लिम मोबाइल और आईना मैं पकड़ के रखा हूँ, और इतना मतलब बहुत ही फ्लैश मोबाइल है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो। और बैक व्यू की अगर बात करता हूँ तो बैक साइड में भी एकदम स्लिम और फ्लैट मोबाइल में है, और पूरा टोटली ऐसा लग रहा है मैं कि एकदम मिरर में हाथ में पकड़ लिया हूँ। और पीछे में सेंसर भी यहाँ पे दिया जाता है। यहाँ पे ड्यूअल रियर कैमरा है, और जो कि एक 13 मेगापिक्सल और नीचे वाला 5 मेगापिक्सल कैमरा आपको मिल जाता है। साथ में फ्लैश भी है, और ऊपर से सेंसर और वीवो का ब्रांड। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो। और मैं बात करूँगा दोस्तों नीचे की, तो यहाँ 3.5 mm का यहाँ पे जैक देख सकते हो, और यहाँ पे एक माइक और चार्जिंग के लिए कनेक्टर, और सेकंड राइट साइड में मिल जाता है यहाँ पे बॉक्स। तो दोस्तों टोटली स्लिम मोबाइल है, बहुत ही अच्छा और बहुत ही प्यारा मोबाइल है। हाथ में पकड़ने के बाद में यहाँ पे बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस मेरे को मिल रहा है। सामने यहाँ पे फ्रंट है, फ्रंट यहाँ का 24 मेगापिक्सल का फ्रंट दिया जाता है। दोस्तों बात करते हैं इस मोबाइल को चालू कर रहे हैं, और देख सकते हो यहाँ पर वीवो पावर्ड बाय एंड्रॉयड लिखा हुआ है। और ये हो गया दोस्तों हमारा मोबाइल यहाँ पे चालू। और चालू होने के बाद में देख सकते हो स्क्रीन का रिजोल्यूशन, और एकदम फुल HD का स्क्रीन का रिजोल्यूशन है, और बहुत ही अच्छा यहाँ पे, मतलब कोई भी नहीं बोलेगा कि मोबाइल गंदा है या फिर बेकार है। तो यहाँ पे खुद आप देख सकते हो। और यहाँ पे अपर्चर मिल जाते हैं हमको यहाँ पे कुछ।
और दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं इसके सेंसर की। तो मोबाइल का परफॉर्मेंस काफ़ी फास्ट है दोस्तों। यहाँ पे सेंसर में जैसे ही मैं टच करता हूँ तुरंत में अनलॉक हो जाता है। तो देख सकते हो यहाँ पे जैसे ही अनलॉक करता हो तुरंत में अनलॉक हो जाता है। ठीक है, तो आपको दिखा देता हूँ एकदम पटाख से अनलॉक हो जाता है। ठीक है, तो देख सकते हो यहाँ पे परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा है और यूज़ किया हूँ मैंने इसको कम से कम 1 घंटा। बात करते हैं कैमरा क्वालिटी का, तो कैमरा क्वालिटी भी बहुत ही ज़बरदस्त है। और बैक साइड में रियर 2 कैमरा है, जिसमें एक कैमरा 13 मेगापिक्सल का और दूसरा कैमरा 5 मेगापिक्सल का आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे अपर्चर देख सकते हो यहाँ पे। और बात करते हैं दोस्तों सेटिंग में, और सेटिंग में यानी मैं इसको दिखा देता हूँ आपको। और तो इसका स्पेसिफिकेशन पूरा मैं दिखा दूंगा। इतनी रैम यहाँ पे देख सकते हो, टोटल रैम 4 GB की है और इंटरनल, ठीक है, ओनली इंटरनल 64 GB यहाँ पे आपको मिल जाता है। तो 4 GB की रैम है, 64 GB इंटरनल और एक्सटर्नल माउस SD कार्ड, मतलब SD कार्ड आप माउंट कर सकते हो एक्सटर्नल। और बात करते हैं सेटिंग में अबाउट फ़ोन की, तो अबाउट फ़ोन के अंदर हम जाते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो एंड्रॉइड वर्जन 8.1.0 और प्रोसेस यहाँ पे 2 GHz का ऑक्टा-कोर प्रोसेसर यहाँ पे आपको मिल जाता है और 4 GB की रोम रैम और वीवो का रोम यहाँ पे देख सकते हो। और टोटली स्पेसिफिकेशन आप यहाँ पे देख लीजिए। और कम से कम प्राइस में बहुत ही अच्छा फ़ोन है। मेरे को बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि फ़ोन गलत है और आप चाहो तो इसको बाय कर सकते हो। तो दोस्तों अभी मैं दिखा देता हूँ आपको सिम को बाहर निकाल के। सिम इजेक्टर से सिम इजेक्टर में यहाँ पे अप्लाई करूँगा, सिम बाहर निकल जाएंगी। दोस्तों सिम बाहर निकलने के बाद में यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे एक सिम 1 के लिए अलग स्लॉट है, सिम 2 के लिए अलग स्लॉट है। दोनों स्लॉट 4G के है और मैं अपनी मेमोरी कार्ड अलग से यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ। दोस्तों सिम हम यहाँ पे लगा देंगे, मैंने पहले से यहाँ पे लगा दिया था और सिम यहाँ पे लगाने के बाद में देख सकते हो। और दोस्तों इसके बाद मैं आपको दिखाने वाला हूँ कैमरे की क्वालिटी, और मोबाइल के साथ साथ में कैमरे की क्वालिटी भी रहना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसके कुछ फ़ोटोज़ और कुछ वीडियोज़ मैं आपको क्लिक करके दिखाऊँगा। और चैनल में दोस्तों अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो के एंड में आप ज़रूर देखिए इस मोबाइल के कैमरे से क्लिक की फोटोज़ या फिर वीडियोज़। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल, टेक केयर, ऑल द बेस्ट एंड बाय बाय।